हेलो दोस्तों, आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ग्लाइकोडीन सिरप आज हम लेकर आए हैं डेक्स। और दोस्तों, इसके बारे में बताने से पहले हम इसकी प्राइस और रेट पर चर्चा कर लेते हैं। इसकी प्राइस है दोस्तों 119 रुपये। आप इसे किसी भी मेडिकल स्टोर पर जाकर खरीद सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। इस ब्रांड का नाम है एलम्बिक ब्रांड ने बनाया है इसको, एलम्बिक कंपनी ने। और दोस्तों, इसके बारे में बताने से पहले हम आपको बता देना चाहते हैं कि ये 100 ml के बॉटल में आता है। ये अब इसके क्या लाभ हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट हैं, इसके बारे में अब हम चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो में बताने। दोस्तों, जो लोग इस सिरप का उपयोग कर रहे हैं उनके लिए खास जानकारी और महत्वपूर्ण जानकारी होने वाली है। ग्लाइकोडीन सिरप का उपयोग कैसे करना, पहले ये जान लेते हैं। यदि आप ग्लाइकोडीन सिरप का उपयोग कर रहे हैं तो आपको भोजन से पहले या भोजन करने के पश्चात ग्लाइकोडीन सिरप ले सकते हैं। लेकिन माय डियर फ्रेंड्स, अगर आप ग्लाइकोडीन का उपयोग कर रहे हैं तो आप इसको भोजन करने के बाद तुरंत इस सिरप का उपयोग करिए, जिससे आपका पेट खराब ना हो, आपको दिक्कत भी कोई ना हो। ठीक है। और इसके क्या लाभ हैं? ये सूखी खांसी के लिए दिया जाता है, बलगम के लिए दिया जाता है, कफ जम गया हो गले में, खरांच आ रही हो, खांसी बार बार आ रही हो, और यदि जलन हो रही है, गले में जलन हो रहा है और खांसी आ रहा है, जलन हो रहा है, बहुत सारी प्रॉब्लम हो रही है, तब आप इस सिरप का उपयोग ठंडक पहुंचाने के लिए गले में कर सकते हैं। इसका अगर आप उपयोग कर रहे हैं तो आपको एक ठंडापन का एहसास भी होगा गले में। और दोस्तों, इसके बारे में बताएं तो ये आपके जमे हुए कफ को बाहर निकाल देता है और आपकी खांसी जो है सही हो जाती है। इसका उपयोग यदि आप कर रहे हैं तो इसका उपयोग आप अपने डॉक्टर की सलाह लेकर ही इस सिरप का उपयोग करिए। आप अपनी प्रॉब्लम बताएंगे तब आपको डॉक्टर इस सिरप को परचेज करने के लिए सलाह देंगे। यदि वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा। बेल आइकन दबा देंगे तो आपको डेली मेडिसिन और सिरप दवाओं से रिलेटेड वीडियो मिलती रहेगी और आपको जानकारी प्राप्त होती रहेगी। ग्लाइकोडीन एक ही बहुत ही असरकारक सिरप है जो आपकी सूखी खांसी, बलगम और खांसी यहाँ और संक्रमण जैसी खांसी को भी सही करने में काफ़ी मदद करता है। दोस्तों, बताने से पहले हम ये बता देना चाहते हैं कि आपको एलम्बिक कंपनी और ब्रांड कंपनी का ही सिरप खरीदना चाहिए जो कार्य अच्छे से करे और आपको ज़्यादा नुकसान भी ना पहुंचाए। जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा। बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा जिससे वीडियो हमारी आप तक समय समय पर पहुंचती रहे। हम अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत सारी वीडियो अपलोड किए हैं। आपके दवाओं से रिलेटेड, आपकी प्रॉब्लम से रिलेटेड वीडियो अपलोड है, जाइए जाकर देखिए, कहीं देर ना हो जाए। जय श्री